अस्सलाम वालेकुम जी। ये मैं वीडियो जो बनाने लगा हूँ ये उन बंदों के लिए है जिन बंदों को एलर्जी का मसला है, छींकों का मसला है, जिनकी बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं। ज़ुकाम पे भी ये काम करती है ये दवाई, लेकिन छींकों के लिए सबसे बेस्ट है। ज़्यादा काम ये छींकें जिन बंदों को ज़्यादा छींकें आती हैं ये उनके लिए है। एक दफ़ा इस्तेमाल करेंगे आप दवाई तो बाकी और इसके अलावा कोई दवाई नहीं इस्तेमाल करेंगे। इतनी ज़बरदस्त दवाई है ये पहली खुराक से ही आपको इसका रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा। ये मैं दवाई आपको बताता हूँ, दो दवाइयाँ हैं जी, ये मैं आपको बताता हूँ। पहली ये दवाई है साबा डीला, ठीक है जी। ये 200 ताकत में आपने लेनी है, ये मसूद वालों की है, ठीक है। अब कोई भी कंपनी की ले सकते हैं, मुख्तलिफ़ कंपनी हैं, लेकिन मैं ज़्यादातर ये इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि इसका रिज़ल्ट अच्छा है। अच्छा, ये वाली दवाई आपने 2 से 3 कतरे जो है ना, 1 घूंट पानी में ले लें। ये 3 टाइम, सुबह दोपहर और शाम 3 टाइम आपने लेने, 3-3 कतरे। 2 कतरे ले लें, 3 कतरे ले लें, 1 घूंट पानी में ये लेना है आपने। और साथ आपने ये एक टैबलेट है, ये वाली प्रोमेथाज़िन इसका नाम है, ठीक है जी। ये प्रोमेथाज़िन ये आपने ले लेनी है 10 mg की। ये डब्बी ले लें। वो ये आप उधर से किसी मेडिकल स्टोर से आपको खुली मिल जाएगी, सस्ती दवाई है ये, ठीक है। इसमें थोड़ी सी गुनूदगी होती है, तो ये वाली आप ले लें। ये पूरी डब्बी आपको 104 रुपये की मिल जाएगी, लेकिन इतनी ज़्यादा आपको लेने की क्या ज़रूरत है। आप उधर से 10-20-30 रुपये की ले लें, वहाँ से आपको मिल जाएगी। आपको ये 1000 गोली होती है, 20-30 रुपये की आप ले लें। और ये जो दवाई है ये आपको 140 रुपये की मिल जाएगी। ये किसी भी होम्योपैथिक क्लिनिक पे या वो जो थोक की दवाई देते हैं उधर से आप चले जाएं। होम्योपैथिक कोई क्लिनिक हो या स्टोर हो, वहाँ से ले सकते हैं आप, आपको इजी मिल जाएगी। तो इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है, आप इस्तेमाल करें। ये दवाई है, ये अगर किसी को ख़ारिश वगैरह हो उसको उस पर भी काम करती है, दाने वगैरह निकल आए उस पर भी ये काम करती है, और बहुत सी एलर्जी की जो प्रॉब्लम हो उस पर एक दवाई बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट है। वीडियो आपको पसंद आए लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।